हेलो दोस्तों, आज हमने मंगाए हैं फ्लिपकार्ट से किचन सिंक। तो आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें। तो देखिए दोस्तों, ये पैकेट इस प्रकार से पैकिंग थी। उसके बाद इसमें निकली है ये बिल। उसके बाद निकालेंगे हम सिंक। तो ये देख पा रहे हो आप, ये सिंक है और ये देखिए डिज़ाइन कैसा लग रहा है, कमेंट करें। उसके बाद दोस्तों आइए और इसके सामान देखते हैं। तो उसके बाद ये दोस्तों, इस पैकेट के अंदर ये इसकी जाली है और उसके बाद दोस्तों ये इसकी पाइप है जो देख पा रहे हो। लाइक करें दोस्तों, धन्यवाद।